ਰੈਫਰੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਰੇਡ ਜਿਹਦੇ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਜਾਏ। ਮੈਚ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਰੁਪਿੰਦਰ ਜੀ ਜਲਾਲ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹ ਗਰਾਊਂਡ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣ। ਲਾਸਟ ਮੈਚ ਫਾਈਨਲ 54 ਕਿਲੋ ਵਕਰੋਲੀ ਵਰਸਸ ਸੀਬੀਡੀ। ਵਕਰੋਲੀ ਵੱਲੋਂ ਰੇਟ ਪੁਆਇੰਟ ਰੇਡਰ ਦਾ ਟੀਮਾਂ ਜਿੱਤਣ ਨੂੰ ਆਈਆਂ ਕਿਨੇ ਲੈਣੀਆਂ ਵਧਾਈਆਂ। ਅੱਜ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਫਾਈਨਲ ਮੈਚ ਨੂੰ ਜਿੱਤ ਕੇ ਕਿਹੜੀ ਟੀਮ ਵਧਾਈਆਂ ਲਊ। ਇੱਕ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀ ਮਾਰ ਦਈ ਆਪਾਂ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ। ਫਾਈਨਲ ਮੈਚ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਵਕਰੋਲੀ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਸੀਬੀਡੀ। ਸੀਬੀਡੀ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਜਿੱਤੇ, ਵਕਰੋਲੀ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਜਿੱਤੇ। ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਚੋਟੀ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ। ਆਹ ਖਿਡਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬਟਾਲੇ ਨੂੰ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਉਮਰਾ ਨੰਗਲ ਪਿੰਡ ਹੈ। IPS IG ਸਰਦਾਰ ਪਰਮਰਾਜ ਸਿੰਘ ਉਮਰਾ ਨੰਗਲ ਦਾ ਪਿੰਡ ਹੈ। ਉੱਧਰ ਗਾਗੋ ਵੀ ਜਾਫੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪੂਰਾ ਕਹਿਰ ਦਾ ਜਾਫੀ ਹੈ। ਇੱਧਰ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੱਸੀ ਦੀ ਪਈ ਹੋਈ ਰੇਡ ਤੇ ਪੁਆਇੰਟ ਸੀਬੀਡੀ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜਾ ਜੁੜਿਆ। ਪੁਆਇੰਟ ਸੀਬੀਡੀ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਵ ਨਾਲ ਹਰਜੀਤ, ਇਹ ਚਾਰ ਜਾਫੀ ਜਿਹੜੇ ਬੜੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਨੇ ਇਸ ਟੀਮ ਦੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰੇ। ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਆਪਾਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸੀਬੀਡੀ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਈ ਹੋਈ ਰੇਡ। ਲਓ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਜੱਫਾ ਕਿਹੜੇ ਜਾਫੀ ਨੇ ਲਾਇਆ ਸਨੀ? ਨਵ ਨੇ ਲਾਇਆ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ, ਨਵ ਨੇ ਜੱਫਾ ਲਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਪੁਆਇੰਟ ਜੋੜਿਆ। 62 ਚ ਵੀ ਖੇਡਿਆ ਪਰ ਇੱਧਰ ਨੌਜਵਾਨ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਕੇ ਪੁਆਇੰਟ ਲੈ ਕੇ ਵਾਪਸ ਜਾਂਦਾ ਹੋਇਆ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ। ਦਮਨ ਅੱਜ ਦਾ ਵਧੀਆ ਖਿਡਾਰੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਪਰਕ ਕਰੇ ਇਸ ਮੈਚ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਮਨ। ਔਰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਆਪਾਂ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀਏ ਸੀਬੀਡੀ ਦੀ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ। ਦਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ ਖਿਡਾਰੀ ਦਾ? ਪ੍ਰਭੂ ਇੱਕ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੇ ਨਾਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਗੋਡ ਪ੍ਰਭੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਮੰਜ਼ਿਲ ਇੱਕ ਹੈ, ਰਾਹ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੇ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰੇ। ਮੰਜ਼ਿਲ ਇੱਕ ਹੈ, ਰਾਹ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੇ ਹੈ। ਆਓ ਆਪਾਂ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਵੇਖੀਏ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਬੱਡੀ। ਨੌਜਵਾਨ ਜੱਸੀ, ਜੱਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ, ਮੇਰਾ ਵਧੀਆ ਫਰੈਂਡ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰੇ ਜੱਸੀ। ਇਹਨੂੰ ਬੜੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਸੀ ਵੀ ਬੰਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਖੇਡਣਾ, ਮੇਰਾ ਗੋਡਾ ਨਹੀਂ ਸਹੀ। ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਮੇਰੇ ਵੀਰੇ ਅੱਜ ਵਧੀਆ ਖੇਡ ਖੇਡ ਰਿਹਾ। ਜੱਸੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਕੇ ਪੁਆਇੰਟ ਲੈ ਕੇ ਵਾਪਸ ਗਿਆ ਉਮਰਾ ਨੰਗਲ ਦਾ ਜੱਸੀ। ਪਰਮਰਾਜ ਸਿੰਘ ਦਾ ਪੇਂਡੂ। ਪਰ ਆਪਾਂ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀਏ ਲਵਜੋਤ ਸੀਬੀਡੀ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ, ਸੀਬੀਡੀ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਲਵਜੋਤ ਸਿੰਘ। ਉੱਧਰ ਕਹਿੰਦੇ ਜਾਫੀ, ਨਵ ਨਵ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿਛਲੇ ਸੀਜ਼ਨ ਦਾ, ਪਿਛਲੇ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਦਾ ਬੈਸਟ ਪਲੇਅਰ ਰਿਹਾ, ਇਸ ਗਰਾਊਂਡ ਦਾ ਬੈਸਟ ਸਟਾਪਰ ਰਿਹਾ ਨਵ। ਨਵਜਨ ਜਿਸ ਗੱਭਰੂ ਨੇ ਤਕੜਾ ਜੱਫਾ ਲਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਪੁਆਇੰਟ ਜੋੜਿਆ। ਅਗਲੀ ਰੇਡ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ। ਸੰਧੂ ਜਿੱਥੇ ਸੰਧੂ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਸਾਡੀ ਮੇਨ ਸਪੋਂਸਰ ਹੈ ਇਸ ਕਬੱਡੀ ਕੱਪ ਦੀ, ਔਰ ਉੱਥੇ ਇਹ ਖਿਡਾਰੀ ਵੀ ਸੰਧੂ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ। ਜਾਗੋ ਜਾਗੋ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਮਾਈਆਂ ਗੱਲ ਕਰਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕਿ ਜੱਟਾ ਜਾਗ ਬਈ ਹੁਣ ਜਾਗੋ ਆਈ ਆ, ਜੱਟਾ ਜਾਗ ਬਈ ਹੁਣ ਜਾਗੋ ਆਈ ਆ, ਆ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜਾਗੋ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਗੋ ਨੂੰ ਜਾਗੋ ਹੀ ਕੱਢ ਦਿੱਤੀ, ਪੁਆਇੰਟ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜੁੜ ਦਿੱਤਾ। ਅਗਲੀ ਰੇਡ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਬੂ ਨੇ
संदीप के एक ललिया का संदीप कबड्डी का महान धावी जिन्हों दुनिया याद करती है उधर कहते नौजवान वाह और नहीं सह एक गल मननी पैनी है विकरोली की जी स्टॉप लाइन है वो पूरी सिरे की स्टॉप लाइन है क्योंकि मुंडे बड़ा बैलेंस नाल खेड़ दे मेरे वीरो और इधर कहते सीबीडी के जाफी भी गागो वर्गे कन्नी वाला जाफी भी कमाल करता मेरे वीरो खेड मैदान काका काका ते गागो दोनों की जोड़ी मेरा ख्याल है दोनों भरा ने नहीं भरा नहीं मेरे वीरो और जसी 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 पॉइंट अपनी टीम के हिस्से जुड़ता होया जसी उमरा नंगल जसी पॉइंट लैके वापस गया इधर आप देखते हैं भी बकरोली दे चार जाफी कबड्डी खेड मैदान इस वेले आप देखते हैं नौजवान सीबीडी की टीम का खिलाड़ी सीबीडी इस सैक्टर की टीम गुरसाहिब गुरुदास साहिब गुरुदास साहिब और उधर नव नव कहते 62 दे विच भी जफे लाउंदा और इस वेले खेड मैदान फाइनल मैच दोनों टीमों के दरमियान खेडा जा रहा है 64 के जी का सॉरी 54 के जी का जिहड़ा फाइनल मैच इस वेले खेड मैदान खेडा जा रहा है उधर आप खेड मैदान फिर वेखीए और इधर साढ़े बूटा सिंह जी की स्कोर ने विकरोली दे 11 और सीबीडी दे 2 विकरोली 11 सीबीडी 2 स्कोर दी थोड़ी लीड है विकरोली दी टीम जड़ी जित वाल वध रही है और इस वेले वेखदा भी की फैसला पॉइंट रेडर दा पॉइंट विकरोली दा 12-13 कर दिते है 12-13 कर दिते है विकरोली दी टीम दे 12 पॉइंट और 3 पॉइंट सीबीडी दे 10 पॉइंटां दी लीड मैच दी स्टार्टिंग दे विच ही सीबीडी विकरोली दे जाफियां ने बना ली है मैं बेनती करदा खिडारियों नूं भी जिहड़े नवे खिडारी है जिहड़े कबड्डी देख रहे हैं वो इन्हां स्टॉपरां वल जरूर देखिया करन प्रितपाल दे चाचा जी 200 रुपया मान सम्मान पुज्जदे है विकरोली दी स्टॉप लाइन वल थोड़ा ध्यान दिया करो भी किहड़े हिसाब नाल खेडदे है किहड़े हिसाब नाल झकानी दिंदे है रेडर दे पैरां कोलों हो मुड़दे है ये मेरे वीरो खिडारी उधर जसी लै भी जसी वाहिगुरू ने मेहर कीती है नौजवाना तेरे ते इधर पॉइंट लैके खुश है नौजवान जसी मेरा वीर साथी है मेरा फ्रेंड है पॉइंट लैके वापस गया अगली रेड सीबीडी की टीम वालों इस वेले कबड्डी पै चुकी अज महान भगत श्रोमणी भगत बाबा नामदेव जी स्पोर्ट्स डे 2014 का अकाल जोत सेवक संस्था चैरिटेबल ट्रस्ट शहीद बाबा दीप सिंह जी सेवक संस्था उस महान समाज सेवी सरदार कुलवंत सिंह जी सिद्धू उन्होंने याद में समर्पित अज का यह टूरनामेंट जिहड़ा करवाया जा रहा है इधर बब्बू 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 इस वेले ला तगड़ा जफा अपनी टीम के लिए पॉइंट जुड़ता कि नहीं बब्बू ने कहते ने भी एन स्वाद लियाता मेरे वीरों बब्बू सीबीडी का इस वेले तगड़ा जफा लाने की कोशिश कर रहा है स्ट्रगल जारी है तो पॉइंट स्टॉपर के हिस्से जा जुड़िया पॉइंट स्टॉपर के हिस्से जा जुड़िया पॉइंट स्टॉपर का पॉइंट बब्बू के हिस्से जा जुड़िया 5-13 का अंकड़ा दोनों टीमों का चलते हुए मैच का अज बड़े मैच खेडे गए कल भी बेनती भी सारे मेरे वीर साडिया मातावान टाइम चो टाइम कढ़ के आपां समय सिर इत्थे पहुँचना कल मेरे वीर इत्थे बड़े तकड़े मैच जिहड़े होर भी हो रहे हैं प्रितपाल सिंह संधू इस वेले अगली रेड पाउण दे लई खेड मैदान दे विच वाधा होया सीबीडी दे चार जाफी चारां दे विचों वेखदा भी किस नौजवान दे नाल मुकाबला होना और इस वेले वेखदा भी जागो बब्बू दे नाल मुकाबला है प्रितपाल सिंह संधू कबड्डी पा के पॉइंट लैके वापस गया प्रितपाल सिंह संधू ये लास्ट मैच है अज दे इस पहले दिन का लास्ट मैच जिहड़ा फाइनल मैच खेडा जा रहा है इस तों बाद आपां सारे आपो अपने घरां नूं जावांगे ते कल नूं फिर इस खेड मैदान दे विच मिलांगे मेरे वीरो इस तरह प्यार बनाई रखना सत्कार बनाई रखना इस वेले आपां देखदे आं भी खेड मैदान दे विच पई हुई रेड नव राजदीप राजदीप राजदीप
राजदीप पूरी कोशिश करता बिकरोली का अपनी टीम के लिए पॉइंट जोड़न के लिए, पर पॉइंट जाफी का। जसी संधु इस वे कबड्डी पा रहा, लास्ट रेड इस तो बाद हाफ टाइम होगा। जसी संधु की पई हुई रेड है और पॉइंट स्टॉपर का। हाफ टाइम 6 CBD 16 विकरोली, 10 पॉइंटा का फर्क, 6-16। वाटर ब्रेक हो चुका है दोवे टीमों का। 54 kg दिया दोवे टीम विकरोली वर्सस CBD वालों बहुत वधिया मैच हो रहा है। वाटर ब्रेक 2 मिनट का किया गया। सारिया संगतों का बहुत बहुत धन्यवाद, प्रबंधक कमेटियां वालों जिन्होंने सवेर तो ही लैके बहुत कीमती समा कट के इतने पहुंचे ने। प्रबंधक कमेटी CBD गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी सारिया का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। गाना ला दे भाई, माइक मार्टर गाना स्टार्ट कर दे यार। ब्रेक खत्म, हेलो फाइनल मैच 54 विकरोली वर्सेस CBD। बहुत वधिया मैच CBD वर्सेज विकरोली, लास्ट मैच है 54 फाइनल CBD वर्सेज विकरोली। दोवें टीमां बहुत टफ खेड रही ने। लास्ट फाइनल मैच काका संधु ने जफा लाया है। पॉइंट रेडर दे हक विच गया। कल दे मैच सवेरे 10 बजे स्टार्ट हो जाएंगे, जो फाइनल दे विच पहुंचनगियां टीमां कल 10 बजे फर्स्ट मैच स्टार्ट किया जाऊगा। सारे नूं बेनती है कल भी टाइम से रहो और विनर टीमां नूं इनाम भी दिते जाएंगे।
बूटा सिंह स्कोर की है? नौ का स्कोर आ भी करोली नौ सीबीडी नवदीप नू 100 रुपया वकरोली रणजीत भाजी ने भेजा है। नवदीप नू बेनती 100 रुपया ले लेना वकरोली नवदीप। स्टेज ते जोर लगन दिया उन्होंने बेनती है भी अपने प्लेयर नू वधाई ते भेजो हौसला वधाई भेजो प्लेयर नू धारीवाल साहब बहुत वधिया मुकाबला हो रहा करोली वर्सेस सीबीडी 54 किलो फाइनल मैच लास्ट मैच है। कल भी 10 बजे मैच स्टार्ट हो जाएंगे। ऑडियंस बेनती है टाइम सिर कल भी पहुंच जाना। बबलू बबलू ने जफा मारिया बबलू 11-21 का स्कोर आ कोई ज्यादा फर्क नहीं है मार दो अमला बहुत तगड़ा मुकाबला इस वे खेड मैदान खेडा जा रहा है। आ खिडारी कहते सीबीडी की टीम का मेरे वीरियो मुकाबला स्वागत है। जफा लग चुका लक फड़िया गया एक जोरदार दाड़ी मार दो मेरे वीरियो लगते हो जफे की गल करिए पॉइंट जाफी के हिस्से जा जुड़े है पॉइंट हरदीप भाजी इंडिया रोड लाइन और परमजीत सिंह बाल साहब ने 500 रुपया वकरोली की टीम को भेजा है। बहुत बहुत धन्यवाद उन्हों का जो प्लेयर का हौसला वधा रहे ने। सारिया संगतां नूं बेनती है समाप्ति तो बाद गुरद्वारा साहब लंगर बनिया सारी संगत लंगर साके जावे। गुरद्वारा साहब लंगर बनिया होया है सारी संगत नूं बेनती है लंगर साके जाना। मिसिज जया जी के नाथ जी दोवां टीमां नूं 500 रुपया भेज रहे ने। बहुत बहुत धन्यवाद दोवां टीमां नूं 500 रुपया जया जी नाथ जी ने नाम भेजा सीबीडी और करोली दी दोवां टीमां नूं 500 रुपया नाम दे रहे ने। बहुत बहुत धन्यवाद जी। पांच मिनट का समा बाकी है गेम का स्कोर कितना 24-13 का स्कोर आ। सलविंदर सिंह भैल वालों 1000 रुपया वकरोली की टीम नूं नाम भेज रहे ने। सलविंदर सिंह जी भैल बहुत बहुत धन्यवाद उन्हों का।
पांच मिनट का समा इस मैच का बाकी है। इधर जाफी बकरोली का मेरा ख्याल है बूटा सिंह जी बकरोली वाले अगे जा रहे हैं लगता बकरोली की मेरा ख्याल है भी हुण जित जिहड़ी है वो यकीनी होने जा रही है इस खेड मैदान के विचों। नवदीप सिंह की बारहवीं की जो भी डोनेशन फीस है वालों फ्री की गई है बहुत बहुत उन्होंने घर का धन्यवाद। बारहवीं की फीस उन्होंने सर वालों उन्होंने माफ की गई नहीं भरन गए बहुत बहुत धन्यवाद उन्होंने सर का नवदीप सिंह। जसबीर सिंह वालों निशान सिंह गिल 100 रुपया नाम कश्मीर सिंह वालों 200 रुपया नाम दिता जाता निशान सिंह गिल जफे का। एके वालों 100 रुपया नव बकरोली की टीम नाम दे रहे ने बहुत बहुत धन्यवाद एके जी। फाइनल मैच बकरोली वर्सेस सीबीडी लास्ट मैच अज दा बाकी कल दे मैच 10 बजे स्टार्ट किए जाएंगे। सारिया संगतां नूं बेनती है गुरुद्वारा साहब लंगर बनिया है गुरु का लंगर गुरुद्वारा साहब दे विचों टुट वरताया जा रहा है क्योंकि मेरा ख्याल है भी सीबीडी दीआं जिहड़ीआं साडीआं भैणां मातावां उह तां घरे है गईआं ही नहीं कबड्डी का आनंद माणिआ है। सारे वीरां नूं बेनती दो दो कबड्डियां बाकी लंगर सब ने सक के जाणा भावें शिप जे टिक्की सारे नूं बेनती है भी गुरु का लंगर बाबा नानक जी का चलाया 20 रुपये वाला लंगर वो भी आप सारे ने छक के जाना। आओ खेड मैदान के कबड्डी के नाल जुड़िए जस्सी और नहीं रिसा नौजवाना पॉइंट अपनी टीम के लिए लेके जा रहा है। बकरोली बकरोली आले खुश हो सीबीडी ते बकरोली का मैच मेहनत करो मेहनत के नाल ही है जे मेहनत करोगे तो फिर ही बुलंदियों छूहोगे जे मेहनत नहीं करोगे फिर नहीं बुलंदियां मिलनियां। और इधर खेड मैदान दे विच जाफी पूरी कोशिश करता होया वाह जस्सी मेरे वीर जस्सी संधु जिस नौजवान ने जफा ला के टीम की जित दर्ज की है बकरोली दी टीम विन रही सो निहाल श्री अकाल। लगातार 54 की टीम बकरोली की लगातार तीसरा कप जीते ने बहुत बहुत धन्यवाद। गणेश जी नायक जी पहुंच रहे ने 2 मिनट दे विच
गणेश जी नायक जी दो मिनट विच पहुंच रहे ने। टीमां नूं रिक्वेस्ट है बाहर जाओ, सारे सारे बाहर जाओ, प्लीज प्लीज सारे बाहर जाओ। गणेश जी नायक जी स्टेडियम विच पहुंच रहे ने। सारिआं नूं बेनती है गणेश जी नायक जी साडे स्टेडियम दरम्यान पहुंच गए ने। महाराष्ट्र पालक मंत्री श्री गणेश जी नायक जी वेलकम जी आया नो। संजीव जी पालक मंत्री गणेश जी नायक जी साडे स्टेडियम दरम्यान पहुंच गए ने। बहुत बहुत धन्यवाद उन्हां दा, अपना कीमती समा कढ के इत्थे पहुंचे ने। जसपाल सिंह जी ए लो माइक ले लो। हेलो हेलो मैं विनंती करूंगा साबू जी डैनियल साहब, नाथ मैडम, विनीत जी पालकर साहब से कि वो स्टेज पर आए। आज हमारे बीच महाराष्ट्र गवर्नमेंट कैबिनेट मिनिस्टर और थाने जिला के पालक मंत्री नामदार श्री गणेश जी नाइक साहब पहुंच गए हैं और हम नाइक साहब का हार्दिक स्वागत करते हैं और उनका खूब धन्यवाद है कि जो अपने कीमती समय निकालकर यहाँ पहुंचे। नाइक साहब आज का ये कार्यक्रम संत नामदेव जी जो महाराष्ट्र की धरती के महान संत हैं और जिन मैं सुप्रीम काउंसिल और हमारे गुरुद्वारा के अध्यक्ष श्री जसपाल सिंह जी से विनती करता हूं कि वो गणेश जी नायक साहब का स्वागत करें। बोले सोनहा मैं अब विनती करता हूं सरदार इकबाल सिंह रंधावा जी से कि वो साबूजी डैनियल का स्वागत करें। जी बोले सोनहा
मैं विनती करता हूँ हीरा सिंह जी से कि वो अशोक गुरके साहब का स्वागत करें। बोले सोनहार सरदार बूटा सिंह जी नु बेनती है कि वो नाथ मैडम दा स्वागत करन। बूटा सिंह जी, बूटा सिंह कुमान आओ छेती आ नाथ मैडम सोनहार। और मैं बेनती करता सतनाम सिंह जी नू कि वो नगर सेविका स्वाति गुरके साटा मैडम का स्वागत करन। अरे पाल मैं सरवन सिंह जी नू बेनती करता पालकर साहब का स्वागत करन। बोले सोनहार आज हमारे बीच उपस्थित श्री गणेश जी नाइक, हम इनका हार्दिक स्वागत करते हैं और धन्यवाद करते हैं। नाइक साहब पिछले कई साल से हमारे सीबीडी गुरुद्वारा और सिख समाज से जुड़े हुए हैं और उन्होंने तन मन धन से हमारा साथ निभाया है। हर सुख दुख के समय नाइक साहब सबसे आगे रहे हैं और इसके लिए हम हमेशा उनके धन्यवादी रहेंगे। और अब नाइक साहब यहाँ उपस्थित है और मैं उनसे विनंती करता हूँ कि वो मार्गदर्शन करें। अकाल ज्योत सेवक संस्था के माध्यम से यहाँ पे कहीं खेल का जो कंपटीशन हुआ, इस अवसर पर उपस्थित सीनियर कॉरपोरेटर साबूजी डैनियल, कॉरपोरेटर विनीत पालकर, कॉरपोरेटर शैलाजा नाथ, कॉरपोरेटर स्वाति गुरखे साटम, एक्स कॉरपोरेटर अशोक जी गुरखे, श्री जसपाल सिंह जी प्रधान, श्री इकबाल सिंह जी रंधवा, श्री हीरा सिंह जी पड्डा, श्री हरदेव सिंह जी गुमान, श्री गुरसाब सिंह कुल्लर, श्री बूटा सिंह जी गुमान, श्री सतनाम सिंह जी तूड़, सभी समिति के सदस्य यहाँ आए हुए सभी भाई और बहनों, ये 6वां साल है यहाँ पे बड़े पैमाने में कबड्डी के सामने हुए, यहाँ पे वॉलीबॉल के सामने हुए, रस्से खींचने का काम किया और ये साल में क्रिकेट का भी टूर्नामेंट हुआ। कल आखिरी दिन है। जैसे अभी बताया गया कि लोग कहते हैं कि गणेश नाइक ये पानी जैसा है, जो गणेश जी गाना है कि पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिसमें मिलाया उसी जैसा। मैं हिंदू होने के बावजूद भी मैं चर्च में जाता हूं, गुरुद्वारा में तो जाता ही जाता हूं, बुद्ध विहार में जाता हूं, जैन समाज के लोगों के यहां जाता हूं और मस्जिद के इलाके में भी मैं जाता हूं। इंसान, ये इंसानियत का धर्म, ये अपने को नजदीक है। अपना अपना धर्म तो दिल में, मन में और सही जगह पे है ही है, उसकी कोई शक नहीं। लेकिन जो आज जिस ढंग से कार्यक्रम यहाँ पे आयोजन किया, मुझे लेट हुआ। हालांकि मैंने वादा किया कि अगले साल में मुझे एडवांस में बोलो
भले नासिक में उदो भी चॉपर से आ जाऊंगा, नांदेड़ में उदो भी चॉपर से आ जाऊंगा, लेकिन मुझे प्लानिंग बताओ। आप लोगों का ये सब उत्साह देखते हुए मुझे बहुत खुशी लग रही है कि जैसे बताया कि समाज के स्तर पर हमारे साबू जी डैनियल, अशोक जी गुरखे, विनीत पालकर, शैला नाथ, स्वाति गुरखे, डॉक्टर नाथ, ये सब लोग समाज से जुड़े हुए हैं और सिख समाज आज तक जो हमारी साफ सुथरी विचारधारा है उसके साथ, हमारे विचार के साथ हमें पूरी ताकत देने का काम करते आए हैं। आगे चल के ये देश अपना सबका है, इस पर सभी का अधिकार है और सभी को सुख शांति निर्भयता मिले इसके लिए अपने प्रयास जारी हैं। अभी आप लोगों का सब एक फंक्शन देखते हुए मेरे ओर से मैं 11 लाख रुपए आपके इस जो इंस्टीट्यूट को देता हूं और आगे चल के ये फंक्शन बहुत बड़ी शाइन करेगा ऐसा विश्वास व्यक्त करता हूं। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय पंजाब। बहुत बहुत धन्यवाद नाइक साहब, आपका सहयोग हमेशा हमारे सिख समाज को रहा है। धन के रूप में तो है, लेकिन आपने जैसे हमने पहले कहा, आपने तन मन धन से आप जुड़े हुए हैं और हमारे लिए सबसे बड़ी बात है कि आप मन से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो हमारे लिए भी ज्यादा है, तो साहब उसके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। और सर ये कार्यक्रम कल भी चलने वाला है, तो कल भी कबड्डी के बहुत सारे मैचेस है, लेकिन आज लोकल स्तर पे हरियाणा के पंजाबी लड़कों के बीच में कॉम्पिटिशन हुआ था जिसमें हमारे हरियाणा के लड़के जीत गए, तो उनके लिए एक मोमेंटो और 11,000 का बख्शीश है जो हम चाहेंगे आप उन्हें दे के उनको मोटिवेट करें। आगे आगे आ जाओ, मोमेंटो कितने मोमेंटो। ए सर, हरियाणा के शोरों ने आज कमाल कर दिया सर, इनके लिए स्पेशल ये कार्यक्रम किया था हमने। बोले सोनहार, और ये 11,000 का इनाम लड़कों के लिए। सर बहुत बहुत धन्यवाद, आप यहां पहुंचे।